मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में सर्दी जुकाम दूर करने वाली कोल्ड ड्रिप कफ सिरप ने 11 मासूम बच्चों की जान ले ली। इस खबर ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। इस घटना के बाद कई राज्यों में इस कफ सिरप को बैन कर दिया गया है। मध्य प्रदेश सरकार ने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल मेकर की सभी प्रोडक्ट्स पर बैन लगा दिया है। क्या आप जानते हैं ये कंपनी कहाँ की है और इसका मालिक कौन है? एमपी के अलावा उत्तर प्रदेश में भी ड्रग्स डिपार्टमेंट ने सभी औषधि निरीक्षकों को निर्देश जारी किए हैं कि वे राज्य की सरकारी और निजी संस्थानों से श्रीसन द्वारा निर्मित कफ सिरप के नमूने एकत्र करें। एमपी में 11 बच्चों की मौत का कारण बनने वाली कोल्ड ड्रिप कफ सिरप का निर्माण चेन्नई स्थित कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल मेकर्स द्वारा हुआ था। ये 1990 में एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में शुरू हुई थी। जानकारी के अनुसार श्रीसन लिमिटेड के निदेशक रंगनाथन गोविंदन राजन, रंगनाथन रानी और गोविंदन बाला सुब्रमण्य बताए गए हैं। इंडिया मार्ट पेज पर एक कंपनी कफ सिरप, प्रोटीन पाउडर, फार्मास्यूटिकल सिरप और हर्बल चाइल्ड ग्रोथ सिरप का ट्रेडर होने का दावा करती है। मध्य प्रदेश पुलिस ने चेन्नई स्थित श्रीसन के खिलाफ मामला दर्ज किया है। दिलचस्प बात यह है कि कॉर्पोरेट मामलों की मंत्रालय के दस्तावेजों के अनुसार श्रीसन नाम की एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी। मंत्रालय के दस्तावेजों के अनुसार इस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की स्थापना 1990 में हुई थी, लेकिन इसे रजिस्ट्रार से हटा दिया गया था। आमतौर पर कंपनियों को नियमित रूप से अनुपालन दस्तावेज दाखिल न करने पर रजिस्ट्रार से हटा दिया जाता। श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड की वार्षिक आम बैठक अंतिम बार 29 दिसंबर 2009 को हुई थी और कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के रिकॉर्ड के अनुसार इसकी बैलेंस शीट अंतिम बार 31 मार्च 2009 को दाखिल की गई थी। श्रीसन लिमिटेड का NIC कोड 2423 है, जो इसके CIN का हिस्सा है। NIC कोड के अनुसार ये फार्मास्यूटिकल्स औषधि, रसायनों और वनस्पति उत्पादों के निर्माण में शामिल है। हालांकि कागजों पर ये कंपनी बंद हो चुकी है। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के पते साथ ही इंडिया मार्ट और उत्पाद की पैकेजिंग पर सूचीबद्ध पते अलग अलग हैं, लेकिन चेन्नई के एक ही इलाके में। उधर सेंट्रल ड्रग कंट्रोलर ऑर्गेनाइजेशन ने भी तमिलनाडु के कांचीपुरम स्थित इस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का निरीक्षण शुरू कर दिया है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही।